ये है हमारी प्यारी टाली, इसका नाम है चुन्नू और ये हमारे साथ ही रहती है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये खाना पीना खाकर और अपने घर में आ जाएगी। बहुत ही प्यारी है, छोटी सी है, अभी 20-25 दिन की, कहीं से खो गई थी तो इसे रखा और अब हमारे साथ है। थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो कोशिश करेंगे हम ये जा सके अपने पेड़ पे, अपनी प्रकृति के बीच में। ये देखिए आप अब अपने घर में आ चुकी है ये अच्छे से।